हेलो अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने मोबाइल से कैसे अपने पीसी या लैपटॉप के अंदर नेट कनेक्ट करना है। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। Wait a minute. Who are you? सबसे पहले हमने डाटा केबल लेनी है। डाटा केबल को हमने लगा देना है सीपीयू के अंदर। एक हिस्सा सीपीयू और एक अपने मोबाइल जिस जगह पे चार्जिंग लगाते हैं लगा के आपके कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर कुछ इस तरह का आएगा। आपने इसे कट कर देना है। कट करने के बाद थोड़ा सा रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश करने से कंप्यूटर की स्पीड बढ़ जाती है। बाद में आपने अपने मोबाइल पे आ जाना है। मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेनी। सेटिंग ओपन करने के बाद आपने जाना है कनेक्टेड डिवाइसेस, इस पर क्लिक करना है। बाद में यूएसबी पे क्लिक करना है। यूएसबी पे क्लिक करने के बाद आपने थोड़ा सा नीचे जाना है, वहाँ लिखा होगा यूएसबी टैरिंग, आपने इस पर क्लिक करना है। ऑटोमेटिकली आपका मोबाइल कंप्यूटर के अंदर कनेक्ट हो जाएगा इंटरनेट। Oh my God! Wow! बाद में आपने ये जो 3 आइकन आपको दिख रहे हैं इनमें से फर्स्ट पे क्लिक करना है। अभी लोडिंग हो रही है तो हम अपने रिफ्रेश कर लेते हैं कंप्यूटर को। चलें जी, कनेक्ट हो गया। कनेक्ट बाद में आपने जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र पे। क्रोम ब्राउज़र वाली वीडियो में आपको बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है और कैसे करना है। इसको ओपन कर लेना है। मेरे पहले ही ओपन है, मैंने इंस्टॉल किया है। बाद में आपने चले जाना है गूगल सर्च पे। गूगल सर्च पे जाने के बाद आपने यहाँ लिखना है यूट्यूब सर्च करनी है। यहाँ से सर्च करेंगे, यहाँ से वीडियो डाउनलोड हम हर चीज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमने यूट्यूब ओपन की। यूट्यूब ओपन हो रही है। ये देखिए हमारी यूट्यूब ओपन हो गई है और इस तरह आपने नेट कनेक्ट करना है। तो कैसी लगी हमारी वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट भी लाजमी करें।